क्या -क्या है? आपने जो मैंने आपको कल ही प्रॉमिस किया था कि डाइवोस में सर्दी काफी है ठंडी हवा एंजॉय करने सीएम साहब गए इलीगल सीएम वापस आने पर हवा गर्म करेंगे तो यही बात है डाइवोस के दौरे पे पिछले साल भी अगर आपने देखा होगा तो 28 घंटों में 40 करोड़ का खर्चा हुआ है इस बार 40 ये आंकड़ा बहुत जरूरी है उनके लिए चालीस लोगों को साथ में लेके गए इनमें से एम का पॉलिटिकल क्लियरेंस कितने लोगों को पता नहीं क्योंकि काफी सारे लोग अभी अभी दिख रहे हैं कोई फोटोज डाल रहे हैं ये सारे जो लोग हैं जो नॉन ऑफिशियल लोग हैं वो अभी डेलीगेशन में दिख रहे हैं एक एम है एक फॉर्मर एम है जो कभी दस साल पहले एम हुआ करते थे उनका वहां क्या रोल था किसी को पता नहीं है जो एम के चार लोग हैं महाप्रीत के आठ या नौ लोग हैं उनका वहां क्या रोल है इतने लोगों का मैं समझ सकता हूँ कि हर एक जो डिपार्टमेंट है उससे एक अफसर और कोई दो तीन अधिकारी जाए लेकिन यही बात है कि नौ नौ दस दस लोग लेके गए हैं लेकिन अपने जो मित्र पक्ष है उनमें से एक भी भी कोई लेके जा नहीं पाए तो ये कौन सी बात हुई जो करार करने थे वो यहां भी हो सकते हैं डेवोस एक ऐसी जगह है जहां आप अन्य सारे जो लोग हैं तज्ज्ञ हैं उनसे मिलते हो बातचीत करते हो ऐसे सिर्फ करार करने हो तो महाराष्ट्र में भी हो सकते थे सिर्फ ठंडी हवा जैसे वो गुवाहाटी गए थे क्या

ये तो आपको आपको हर दिन पता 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 चलता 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 है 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 हमसे पहले भी क्योंकि जैसे ही उनकी आ जाती है में सभी को ये महाराष्ट्र आता त्यांनी महाराष्ट्रासाठी काय आणलंय हे कळतच नाही स्वतः मजा करून आलेले आहेत पण पन... दुखा ची गोष्ट कि जिथे खूब काम हो वरा ने नहीं लेकिन मुझे लगता है एक ही बात है कि उनसे उनसे बढ़कर ये पोस्ट कैसी हो सकती है कोई एक वंशवाद में जो चिल्लाने वाले लोग हैं तो उनकी पोस्ट महायुडीन पे आई है प्रधानमंत्री जी पे मैं कभी कुछ बोलता नहीं लेकिन आज जो पोस्ट है मुझे दर्द इसी बात का है कि एक नेदरलैंड्स पहले ऐसे कौन सा देश है जो डायरेक्टली एमपी के साथ ऐसे करार करता है और कौन से एमपी ऐसे हैं जिनको पॉलिटिकल मिला क्लियरेंस मिला हो कि चार या पांच म्यूनसिपल कमिश्नर्स हमारे एक बीएमसी से एम लेके गए ठाणे म्युनिसपल कमिश्नर है के के कोई है ये सारे लोग एमएमआर को लेके कैसे जा सकते हैं और ये तो एक मंत्री जाने चाहिए इस पर तो नक्कीच पण त्याच्यात अजून एक विचार करा की ह्यांच्या सभेसाठी जसं दसऱ्याची सभा झाली होती जो काही सर्कस त्यांची झाली होती त्याच्यात साठ लाख त्याचा खर्च हा मुंबई महानगरपालिकेने दिला आहे म्हणजे पक्षाचं कार्यक्रम आणि मुंबई नगर महानगरपालिका पैसे भरत आहे म्हणजे तुम्ही आम्ही त्यांच्या सर्कससाठी पैसे भरतोय हे आपण सगळ्यांनी लक्षात ठेवलं पाहिजे देश विदेशातील प्रत्येक घडामोडींचे लाइव अपडेट मिळवण्यासाठी आता साम टीव्हीच्या सर्व सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मला लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा तस सर्व नोटिफिकेशनसाठी बेल आयकॉन प्रेस करायला विसरू नका